कुछ दिन पहले राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में कुछ बच्चों की मौत हो गई है कोल्ड ड्रिप सिरप पीने से। उसमें क्या था ऐसा कि बच्चों की मौत हो गई है? वो तो सर्दी जुकाम बुखार खांसी की दवा थी। यही आप लोगों के दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा, तो मैं उसको क्लियर कर देता हूँ। जब कोई भी मेडिसिन बनती है तो जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग होती है वहाँ पे जब वो बनवाते हैं तो उसमें डाई एथिलीन ग्लाइकोल करके एक दवा को मिठास बढ़ाने के लिए और दवा को लंबे समय तक रखने के लिए सिरप फॉर्म में रखने के लिए उसमें मिलाया जाता है। वो भी कितना मिलाया जाता है? 0.1%, जो कि उस सिरप में 45% था, जो कि किडनी के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होता है, जिससे बच्चों की मौत हो गई और किडनी डैमेज हो गई। तो यही बताना था आप लोगों को कि कोल्ड ड्रिप सिरप जे इसलिए बच्चों की मौत हुई है, लेकिन ये इतनी मात्रा में मिलाया क्यों गया? ये भी एक आपके मन में क्वेश्चन होगा, तो इसको भी क्लियर कर देता हूँ। कंपनी बहुत सी क्या करती हैं कि कुछ ज़्यादा मुनाफे के चक्कर में या फिर उनको कुछ फ़ायदा पड़ जाए, सस्ते में उनका मेडिसिन बन जाए और वो ज़्यादा मुनाफा कमा सकें, तो उन्होंने ड्रग की क्वांटिटी कम करके उसमें डाई एथिलीन ग्लाइकोल मिलाया, जो कि सिर्फ 1% मिलाया जाता है, जो कि 45% मिलाया, और उसको दे दिया मार्केट में। किस तरीके से मार्केट में आई ये छोड़िए, वो आप लोग जानते होंगे। कमेंट में आप बताइए कि किस तरीके से आया होगा मार्केट में।